अच्छे तरीके से नचा रहा है, एकदम गोला भाई है, एक कला का एक्सपर्ट है भाई। बाकी इस ट्रैक्टर में थोड़ा एक कमी है, गाड़ी नचा भाई, एकदम खंड है पूरा एकदम भाई, लगता है 5 फुट गहरा कर देगा इधर। अब दिखा भाई, एक्सपर्टी देख रहे हो, इसको कहते हैं ड्राइविंग टेस्ट, जिसे आप ड्राइविंग टेस्ट देख सकते हैं यहाँ। वैसे तरीके से ड्राइविंग टेस्ट है, ट्रैक्टर का टोचन किंग है, आने वाले भविष्य का, पंजाब का नहीं यूपी का टोचन किंग प्रियांशु यादव आ गए हमारे बीच में, रोड पे उठा के टोचन किंग है। भाई ये देख रहे हो, देख रहे हो एकदम पूरा धुआं कर दिया है भाई, देख रहे हो, गर्द चला जाए एकदम पुल पे डिस्टेंट कर रहा है अपना भाई, भैया का नचा रहा है एक ही जगह, देख रहे हो तो पूरा ब्लैक हो गया, देख रहे हो एकदम कोला बन गया। कि आप इसको लंगड़ा प्रकार से नहीं बना पाएंगे, देख रहे हो ट्रैक्टर से एकदम एग्जैक्ट थी, इसने गोला मार दिया भाई, देख रहे हो पेन से क्या हाथ से बना पाओगे, नहीं बना पाओगे, देख रहे हो। इसको कहते हैं भाई ट्रैक्टर का रिस्पॉन्स अब गया। बीच में गियर नहीं है, नया वाला ट्रैक्टर जिसका बीच में गियर नहीं है, साइड में गियर है इसका, देखो ला रहे, इसका स्पीड एकदम रिस्पॉन्स में भाई, भागता बहुत तगड़ा, देख रहे हो, देखिए क्या चेकआउट है। स्टैंडो के स्टैंड बेटा अब वास्ता नया ट्रैक्टर लिया है, निकाल दिया है, अपना टोचन करने जा रहा है भाई। बुलेट अपनी इधर खड़ी है, दिखाते हैं आप। देख रहे, देखो पुल ना तोड़ दे भाई। 1 2 3 गो, आ गया भाई ट्रैक्टर और दोनों में रेस हो गया भाई। बुलेट तो बुलेट का ही जवाब नहीं है कुछ, लेके जा रहा, भगाओ वीरो, देख रहे पूरा एकदम भाई एकदम हिल रहा है, पुल बहुत तेजी से हिल रहा है, जैसे लग रहा है टूट न जाए। अरे साथ में देखते हैं कौन जीतता है भाई। इस बार बुलेट की स्पीड तो थोड़ा बढ़ा रहा है, पर बराबर में ही चल रहे हैं दोनों लोग, देख रहे भाई पूरा एकदम पुल पूरा कंपन कर रहा है एकदम अच्छे तरीके से भाई, पर बाकी थोड़ा कमजोर पड़ रहा है बंदा भाई। इसमें एक नया खासियत अब ट्रैक्टर में धीरे धीरे आ गया है, इसकी स्पीड कितना है भाई, दिखाओ अभी, देखो नया एकदम, देखो कितना चला है, एकदम नया अभी ट्रैक्टर है ये अपने का। चलो तेज चलो भाई, ने ट्रैक्टर आओ लेकर भाई, ट्रैक्टर लेके आ रहा है अपना, पीछे से वीडियो बना रहा है भाई, फट तो रहा है सबका, देख रहे हो भाई, उल्टे बैठे बहुत आराम, चलो भाई।